नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया फर्स्ट 24 न्यूज और मैं हूं आपके साथ मानवी ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की खास खबरों के साथ। लखनपुर विकासखंड के अंतर्गत आने वाले ग्राम कुन्नी स्थित शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में लगभग 3 लाख रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति मरम्मत कार्य के लिए दी गई थी जनपद पंचायत से 2023-24। लेकिन हैरानी की बात यह है कि आज तक विद्यालय में कोई भी मरम्मत कार्य धरातल पर नहीं कराया गया है। शिक्षकों से बातचीत के दौरान उन्होंने साफ कहा कि ना तो कोई निर्माण एजेंसी आई, ना ही कोई कारीगर। स्कूल की पुरानी स्थिति जैसी थी वैसी ही आज है। स्थानीय ग्रामीणों और विद्यालय स्टाफ ने बताया, इस मामले की जानकारी कई बार जिम्मेदार अधिकारियों तक पहुंचाई गई, लेकिन कोई जांच तक शुरू नहीं की गई। ये घटना क्षेत्र में विकास के नाम पर चल रहे भ्रष्टाचार और लापरवाही का प्रतीक बन चुकी है। आज की खबरों में बस इतना ही। जल्द होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।